अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। दोस्तों आज जो मैं आप दोस्तों को चीज़ दिखाने लगा हूँ वो आपने कहीं नहीं देखी होंगी माशाल्लाह। तो ऐसे खूबसूरत बकरे हैं जी, इनके रेट भी लेंगे, अपडेट देंगे आप दोस्तों को। तो गुजारिश यही है कि चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। ये देखें माशाल्लाह कितना बड़ा बकरा है और कितने साइज़ का है। तो गुजारिश यही है कि चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। बहुत दूर गया हूँ आप सिर्फ आप ही दोस्तों के लिए। ये देखें माशाल्लाह अभी वो बकरे इकट्ठे कर रहे हैं, तो एक साथ जो है उन बकरों का रेट भी लेंगे और आप दोस्तों को दिखाएंगे भी। ये चेक कर सकते हैं माशाल्लाह, अंदरूनी सिंध के अंदर गया हुआ हूँ। तो गुजारिश यही है कि चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। बकरा है जी भाई, ये दांतों में कितना है? दांतों में 6। दांतों में 6 है जी हाँ। तो इसकी क्या डिमांड करें सर? इसके 5.5 लाख रुपए डिमांड है। 5.5 लाख रुपए करें तो अंदाजन इसका वेट कितना होगा? इसका 150 kg प्लस वेट होगा। 150 kg प्लस वेट होगा माशाल्लाह, नज़र भी आ रहा है। और नेक्स्ट बकरा ये जो है दांतों में कितना है? ये दांतों में अभी 6 हुआ है। दांतों में 6 हुआ है। हाँ, तो इसका वेट कितना होगा? इसका वेट भी 150 kg के प्लस होगा। इसके आप नाप झालर है ना वो थोड़ा आगे करके दिखाना भाई। बछड़े ये देखें माशाल्लाह बछड़े की तरह। ये देखें क्या बात है, जालर चेक करें जी, खूबसूरत है जी। ये सीना चेक करें माशाल्लाह। अभी गर्मी चल रही हाँ। है तो इसको जो ना घी वगैरह कम दे रहे हैं जी। थोड़ा गर्मी कम हो जाए तो इसको घी वगैरह ज़्यादा देंगे। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं 2-3 दिन से, पिछले 2-3 दिन से बहुत यहाँ पे गर्मी थी। ठीक है, तो ये इसकी क्या डिमांड है सर? इसके भी 4.5 लाख रुपए 4.5 है। दांतों में 6 है। जी हाँ जी, दांतों में 6 है। ठीक है, नेक्स्ट बकरा जी, इसको बेशक छोड़ दें। ये देखें माशाल्लाह, ये गुलाबी है। हाँ, ये गुलाबी बकरा जी माशाल्लाह। ये चेक करें जी सीना इसका, क्या बात है। ये दांतों में कितना है? 6। दांतों में 6 है। ये देखें जी जालर इसकी, ये देखें माशाल्लाह क्या बात है। सर इसकी क्या डिमांड है? इसकी भी 4.5 लाख। 4.5 लाख रुपए। थोड़ा करीब करके दिखाना भाई इसको ताकि नजर आए। ये देखें माशाल्लाह बड़ी लेंथ में हाइट है, क्या बात है सर। नेक्स्ट बकरा जी, एक बकरा ये जो अपने अबलक अबलक है जी माशाल्लाह। ये दांतों में कितने सर? एक 4 है, एक 2 है। ये वाला 2 है। 2 है, ये 4 4 है। ठीक है, क्या बात है। ये देखें सीना माशाल्लाह, ड्राई वाले बकरे हैं, हाथ के खस्सी हैं। इसकी क्या डिमांड है जोड़ी की? 7 लाख रुपए जोड़ी की। जोड़ी की 7 लाख रुपए डिमांड है। क्या बात है सर, छोड़ दें जी, इसको भी छोड़ दें। ये जी लेके आए थोड़ा आगे। ये हाँ सर, ये कौन सी नस्ल है? ये यहाँ पे नॉन गुलाबी है लेकिन है गुलाबी की ब्रीड है। अच्छा, गुलाबी की ब्रीड है। गुलाबी क्रॉस। ठीक है, तो ये दांतों में कितना है सर? दांतों में अभी 4 हुआ है। दांतों में 4 हुआ जी है। हाँ। ये देखें जी माशाल्लाह, देख सकते शौक हैं। वाली चीज़ है। ये देखें जी सीना, क्या बात है। सर इसकी हाइट कितनी है? हाइट इसकी 43 इंच होगी। 43 इंच होगी। तो इसकी क्या डिमांड है सर? इसकी डिमांड है 4 लाख रुपए। 4 लाख रुपए इसकी डिमांड है। ठीक है, इसको भी छोड़ दें जी। नेक्स्ट बकरा। आज दोस्तों आप बकरे देख देख के थक जाएंगे, हम बकरे कम नहीं होंगे, इतने ज़्यादा बकरे हैं माशाल्लाह। तो सर ये दोनों भाई हैं? हाँ, दोनों भाई हैं। ठीक है, ये दांतों में कितना है माशाल्लाह? ये दांतों में 2 है, ये दांतों में खीरा है अभी। अच्छा, ये दांतों में 2 है। ये 2 है जो पकड़ा हुआ था। हाँ, आपने पकड़ा हुआ ये 2 है। ये खीरा है। ये आगे करके दिखाना भाई। ये देखें माशाल्लाह खीरा बकरा है जी। बिल्कुल। ठीक है, इसकी क्या डिमांड है सर? इसकी 2 लाख रुपए। 2 लाख रुपए। ठीक है, और इस वाले की ये जो 2 दांत है 2.5 लाख। 2.5 लाख रुपए इसकी डिमांड है। ये जो नागरा है, ये नागरा दांतों में अभी 4 है। दांतों में 4 है। जी हाँ, जी हाँ। ठीक है, तो सर इसकी हाइट कितनी है? इसकी हाइट 42 इंच होगी। 42 इंच होगी। जी तो हाँ, सर इसकी क्या डिमांड कर रहे हैं? इसकी डिमांड है 4.5 लाख रुपए। 4.5 लाख रुपए इसकी डिमांड कर रहे हैं माशाल्लाह, खूबसूरत बकरा है। हाँ। ठीक है, तो सर ऐसा करें कि एक दफ़ा और फ़ोन नंबर दे दें। 0310 33 77 756। ठीक है, तो कार्गो आल पाकिस्तान है। हाँ, कार्गो आप पाकिस्तान है। पालाई सर्विस बरू बकरों की जो है ना वो 15,000 रुपये माना लेते हैं। उसमें जो ना बड़े बकरे हाँ, होंगे। बड़े बकरे। छोटे बकरे हैं उसकी जो है ना 10,000 रुपये माना पलाई लेते हैं, उसमें आपको पलाई करके देंगे। ठीक है, अगर कोई बकरा आपको दे जाता है और 10,000 रुपये 15,000 रुपये महीने के हिसाब से आपके साथ वो फाइनल हो जाएगा? जी हाँ जी, आपको वो फाइनल हो जाएगा। यहाँ से भी ख़रीद के दे सकता है, अपनी जो ख़रीदारी वो दूसरी वहाँ से करके भी दे सकता है, कोई मसला नहीं है। इंशाल्लाह उसको बकरा जो ना अच्छी पलाई के हिसाब से मिल जाएगा। ठीक है, तो आगे चलते हैं। माशाल्लाह आपके पास बहुत माल है, सारा दिखाएंगे इंशाल्लाह। सारा माल दिखाएंगे। उसमें जो आपको हैदराबादी टापरे भी आ जाते हैं, मैसूब जो हैदराबादी ब्राउन भी आ जाते हैं, और गुलाबी बकरे भी आ जाते हैं, ब्लैक बिल्कुल आ जाते हैं, वो भी आपको इंशाल्लाह दिखाएंगे। ब्लैक की एक कलेक्शन हमने इस साल इकट्ठी की है, वो भी आपको दिखाएंगे। 5-6 बकरे हैं। चलें ठीक है सर, आगे चलते हैं। थैंक यू।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। दोस्तों आज फिर एक न्यू वीडियो के साथ अंदरून सिंध के अंदर गए हैं आप दोस्तों का शौक करवाने के लिए। तो आप दोस्तों से गुजारिश है कि हमारा जो यूट्यूब चैनल से ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ जो वीडियो को लाइक कर दें। तो बहुत मेहनत कर रहे हैं यार, तकरीबन मैं 500 किलोमीटर चल के यहाँ गया हूँ आप दोस्तों का शौक करवाने के लिए। तो आज ही मैंने वापस भी जाना है, तो कोशिश यही करेंगे कि 10-12 वीडियो रिकॉर्ड कर लें, आप दोस्तों को दिखाएँगे। तो ये देखें मेरे पीछे, घुमा के दिखा भाई कितने तादाद में बकरे माशाल्लाह, सारे गुलाबी हैं और सिंध की एक नंबर ब्रीड है। तो गुजारिश यही है कि चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो आगे जाते हैं, मज़ीद आप दोस्तों को दिखाएंगे कि बकरे कैसे कैसे हैं।